दुनिया के सबसे खतरनाक डॉग्स। नंबर 1, कॉकेशियन शेफर्ड डॉग। ये बहुत बड़ा और ताकतवर कुत्ता होता है जो भेड़ियों और भालू से भी लड़ सकता है। नंबर 2, फीला ब्राजीलेरो। ये कुत्ता अजनबियों से बेहद नफरत करता है और अपने मालिक के अलावा किसी को पास नहीं आने देता। नंबर 3, डोगो अर्जेंटिनो। ये शिकार के लिए बना कुत्ता है जिसकी ताकत और स्पीड इसे बहुत खतरनाक बनाती है। नंबर 4, टोसा इनू। ये जापान का फाइटिंग डॉग है जो शांत दिखता है लेकिन बहुत ही मजबूत और खतरनाक होता है। नंबर 5, पेरो दे प्रेसा कनेरियो। इस कुत्ते की बाइट बहुत पावरफुल होती है और गलत ट्रेनिंग मिलने पर यह बेहद खतरनाक बन सकता है।